छींक आना एक सामान्य प्रक्रिया है। बदलते हुए मौसम के कारण या किसी एलर्जी के कारण छींक का आना स्वाभाविक माना जाता है। शास्त्रों में इसे अपवाद माना गया है। अगर आपको जुकाम नहीं है और तब अचानक छींक आ जाए तो शास्त्रों के अनुसार ऐसा शुभ भी हो सकता है और अशुभ भी। किस अवसर पर और किस स्थान पर छींक का सुनाई देना आपके लिए शुभ बन सकता है और कब अशुभ, चलिए जानते हैं। छींक आना आपके लिए ईश्वरीय संकेत बन सकता है। छींक आपके लिए फिजूल खर्ची के बढ़ने का भी संकेत हो सकती है और यही छींक आपके घर में धन के आगमन का भी संकेत हो सकती है। छींक में आपके भविष्य के रहस्य छिपे हो सकते हैं, आपके सुख दुख के राज छिपे हो सकते हैं। शास्त्रों में हर दिशा से आने वाली छींक अशुभ मानी जाती है। बोलते समय, भोजन करते समय या किसी काम के लिए जाते समय छींक का आना अशुभ माना जाता है। माना जाता है कि घर से बाहर जाते समय छींक का आना आपके काम में बाधा उत्पन्न होने के संकेत है। इसलिए आपने देखा होगा कि हमारे परिजन भी हमें कुछ देर के लिए बाहर जाने से रोक देते हैं। छींकने को लेकर बहुत सी प्राचीन मान्यताएं और विश्वास जुड़े हुए हैं, लेकिन छींक सिर्फ अशुभ संकेत ही नहीं देती, बल्कि इसमें कुछ शुभ संकेत भी छिपे होते हैं। कौन, कब, कहां और कैसे छींकता है, इससे कई संकेत जुड़े हैं। मान्यता है कि यदि कोई व्यक्ति किसी दुर्घटना स्थल, शमशान में या फिर ऐसे स्थान पर जहां दुख का माहौल बना हो, वहां छींक देता है तो इसे शुभ संकेत माना जाता है। इसके अलावा यदि आप किसी शुभ काम के लिए जा रहे हैं और मार्ग में कोई गाय आपके सामने छींक दे तो निश्चित रूप से आप सफल होने वाले हैं। शास्त्रों में दवाई या किसी प्रकार की कोई औषधि लेते समय भी सुनाई देने वाली छींक को शुभ संकेत माना गया है। माना जाता है बीमार व्यक्ति जल्दी ही ठीक हो जाएगा। छींकने के पीछे दिशा का भी विचार किया जाता है। एक प्रचलित कहावत है, सम्मुख छींक लाभ दोहरावे, दाहिने छींक सदा बहार, बाएं छींक सुख की हानि, पीछे छींक मृत्यु विचार। इस कहावत का अर्थ है कि यदि आपके सामने कोई छींक दे तो आपको लाभ होने वाला है, वहीं आपके पीछे कोई छींक दे तो यह आपके जीवन पर संकट हो सकता है। दाहिने दिशा की ओर छींक का सुनाई देना आपके लिए लाभ लेकर आ सकता है और बाएं दिशा में छींकना आर्थिक हानि का संकेत। यदि बाहर जाते समय छींक सुनाई दे या आप स्वयं छींक दे और जाना भी जरूरी हो तो ज्योतिष विद्वान के अनुसार मिश्री और 2 घूंट पानी का सेवन करके ही बाहर निकले। साथ ही ध्यान रखें कि जिस नाक से सांस चल रही है उसी तरफ के पैर घर से बाहर ले जाएं। अगर सांस की आवाज दोनों नाक से आ रही है तो भूल कर भी घर से तुरंत बाहर न जाए। ऐसे समय में यात्रा स्थगित ही कर दें। मित्रों, जाते जाते आपको बता दें कि शास्त्रों में सुबह उठते ही छींक आना और रात में सोने से पहले छींक के आने को अशुभ माना गया है, जबकि लगातार 2 छींक आने से जीवन में आने वाली अशुभता नष्ट हो जाती है। तो दोस्तों, आप क्या सोचते हैं इस विषय पर? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस जानकारी को अधिक से अधिक प्रसारित करें।